हेलो। हाँ बाबू। मोदी जी बहुत बड़ा लफड़ा हो गया। क्या हो गया? अरे मोदी जी नीतीश कुमार और तेजस्वी दो चाचा भतीजे हवाई जहाज में मीटिंग कर रहे। सच में? हाँ मोदी जी, अब नीतीश चाचा पलटी न मार जावे, नहीं तो आपको राज तिलक रुक जे। बाबू भाई, आप ही मुझे कुछ बताओ, मैं क्या करूं? मोदी जी आप एक काम करो, नीतीश चाचा से फोन लगा के बात कर लो। यार वो हमारा फोन नहीं उठा रहा है। फोन नहीं उठा रहे तो फिर मोदी जी आप एक काम करो, झोला उठा के चल पड़ो, आपको राज तिलक मुश्किल है। अच्छा।